बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मैं हूं डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा, मदीना होम्योपैथिक क्लिनिक, हबीब प्लाज़ा, नाज़िक मीज़ान बैंक, अटक सिटी। और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डॉक्टर GM मदीना होम्यो क्लिनिक। इससे पहले कि वीडियो को अगर डिटेल में शुरू किया जाए तो आपसे इल्तमास है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नहायत ही अहम टॉपिक लेकर हाज़िर हुआ हूँ। वो है एक कफ। इसकी ये एक ही बीमारी के मुख्तलिफ नाम हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम ये जानेंगे कि इसकी क्यों आती है, इसकी काजेज़ क्या हैं और इसकी डायग्नोसिस के लिए, इसकी काज मालूम करने के लिए हम कौन सी टेस्ट करवाते हैं। और इसके बाद मैं आपको कुछ घरेलू टिप्स बताऊंगा। अगर आपको कुछ वक्त के लिए हिचकी शुरू होती है तो कुछ टिप्स होंगी जो आपके लिए हिचकी को ख़त्म करने के लिए बहुत मुफीद साबित होंगी। और आखिर पर मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जिनके इस्तेमाल करने से ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हिचकी क्यों आती है। दोस्तों, हिचकी का ताल्लुक डायाफ्राम की कंट्रैक्शन के साथ है। और डायाफ्राम की अगर लोकेशन की बात की जाए तो ये लंग्स के नीचे और एब्डोमेन के ऊपर मौजूद होता है। और ये थोरेसिक कैविटी यानी लंग्स और हार्ट जो थोरेसिक कैविटी में शामिल होते हैं उनको, और एब्डोमेन कैविटी जिसमें पेट में इंटेस्टाइन, लिवर, सेप्लन, किडनी, ये तमाम चीज़ें जो शामिल होती हैं, इनको एक दूसरे से सेपरेट करने के लिए या उनकी डिवीजन करने के लिए पाया जाता है। दोस्तों, एक डायाफ्राम एक मसल्स होता है और अगर हम इसके काम की बात करें तो ये सांस लेने के दौरान ब्रीथिंग में ये बड़ा अहम रोल अदा करता है। और जब हम सांस लेते हैं तो डायाफ्राम की कंट्रैक्शन होती है और फिर जब हम सांस बाहर खारिज करते हैं तो फिर इसकी रिलैक्सेशन होती है। तो दोस्तों, जब सांस हम अंदर लेते हैं तो इस प्रोसेस को इंस्पिरेशन कहा जाता है। तो उस वक्त जो डायाफ्राम होता है वो नीचे की तरफ कंट्रैक्शन कर रहा होता है और जब हम ये सांस बाहर खारिज करते हैं तो इसको एक्सपीरेशन कहते हैं। और उस प्रोसेस में ये जो डायाफ्राम है वो ऊपर की तरफ कंट्रैक्शन कर रहा होता है। तो बाज़ औक़ात दोस्तों, इस डायाफ्राम में ये जो कंट्रैक्शन का प्रोसेस होता है वो प्रॉपर नहीं होता, जिसकी वजह से उसमें अबनॉर्मलिटी पैदा हो जाती है। और इस अबनॉर्मलिटी की वजह से डायाफ्राम जो है वो इर्रेगुलरली यानी बेकायदगी से और झटके से वो कंट्रैक्शन जो है वो शुरू कर जाता है, उसमें प्रॉब्लम पे आ जाती है। और इस वजह से जो हवा है वो अचानक गले के अंदर दाखिल होती है और वोकल कॉर्ड से टकराती है। और जब हवा वोकल कॉर्ड से टकराती है, क्योंकि वो डायाफ्राम की कंट्रैक्शन जो है वो प्रॉपर नहीं हो पा रही होती, तो वो अचानक हवा के जब गले के अंदर दाखिल होती है वोकल कॉर्ड से टकराने से जो वोकल कॉर्ड होता है वो बंद होता है। जब बंद हो जाता है तो हमने इंस्पिरेशन के प्रोसेस के दौरान जो हवा अंदर ली होती है वो हवा अब बाहर निकलने की कोशिश करती है, लेकिन आगे से जब वोकल कॉर्ड बंद होता है उससे जब टकराती है तो एक स्पेशल किस्म की साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम हिचकी कहते हैं। दोस्तों, हिचकी
जो शॉर्ट टर्म हिचकी होती है उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये बॉडी का नॉर्मल प्रोसेस है। कुछ देर के बाद ये ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाती है, इसके पीछे कोई रीज़न नहीं है। आप कतन परेशान ना हो कि ये हिचकी आ रही है, इसकी कोई वजह है, इसकी सच एज़ कोई वजह सामने नहीं आई है। ये बॉडी का एक नॉर्मल प्रोसेस होता है और ऑटोमेटिकली ये जो हिचकी है, ये जो शॉर्ट टर्म हिचकी है, वो ख़त्म हो जाती है। हाँ दोस्तों, अगर आपको लॉन्ग टर्म हिचकी आ रही हो, ज़्यादा वक़्त से, ज़्यादा दिनों से, जिसकी हम अगर इस तरह कह सकते हैं कि अगर आपको 2 दिनों से ज़्यादा वक़्त से हिचकी आ रही हो, तो आप इसको सीरियस समझें। जो भी आपका नज़दीकी आपका फिज़िशियन है, जो भी नज़दीकी आपका मॉलेज है, उसके पास जाएँ, उसको चेकअप कराएँ, ताकि वो आपकी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद ये फाइंड आउट कर सके कि ये जो हिचकी है, किस काज़िज़ की वजह से आ रही है। तो अगर आपको 2 दिनों से ज़्यादा वक़्त से हिचकी आ रही है, तो आप इसको सीरियस समझें। दोस्तों, अब हम उन काज़िज़ को देखते हैं, उन वजूहात को देखते हैं, जिसकी वजह से ये जो लॉन्ग टर्म हिचकी है, जो आपको लंबे वक़्त से हिचकी रह रही है, उसकी कौन-कौन सी काज़िज़ हैं। दोस्तों, सबसे पहली काज़ ओवर ईटिंग, खाना बहुत ज़्यादा खाना। जब हम खाना बहुत ज़्यादा खाते हैं तो फिर मैदे में प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और उस वजह से हिचकी आना शुरू हो जाती है। तेज़ी के साथ खाना खाना, हम जो नवाले हैं वो जल्दी-जल्दी डालते हैं, जल्दी-जल्दी खाना खाने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। खाना आराम-आराम से खाना चाहिए। अगर खाना तेज़ी से खाएँगे तो ये प्रॉब्लम हिचकी की शुरू हो सकती है। अगर लंग्स और किडनी में इसके रिलेटेड कोई भी बीमारी हो, तो उस वजह से भी, अगर लंग्स में कोई ऐसी प्रॉब्लम हो या किडनी में कोई प्रॉब्लम हो, तो उस वजह से भी जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो शुरू हो सकती है। जो लोग शराब का इंटेक करते हैं, शराब का इस्तेमाल करते हैं, उनको हिचकी की प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। कुछ लोगों को तम्बाकू चबाने की आदत होती है, जब वो तम्बाकू चबाते हैं तो वो तम्बाकू कुछ मैदे के अंदर चला जाता है, तो इस वजह से भी हिचकी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। और कुछ अशख़ास जो होते हैं वो लंबे अरसे से स्मोकिंग कर रहे होते हैं, सिगरेट पी रहे होते हैं, तो उस वजह से भी हिचकी की प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। ऑपरेशन के बाद हिचकी की प्रॉब्लम शुरू हो सकती है, स्पेशली अगर आपने कोई पेट का ऑपरेशन कराया है, तो उस वजह से जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो शुरू हो सकती है। कोई मेंटल स्ट्रेस है, कोई डिप्रेशन है, उस वजह से जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो शुरू हो सकती है। अगर खाने में आप तेज़ मसालों का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस वजह से हिचकी की प्रॉब्लम जो है वो शुरू हो सकती है। सीने में जलन है और जिगर प्रॉपर तौर पे आपका लिवर जो है वो काम नहीं कर रहा, तो उस वजह से भी ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो शुरू हो सकती है। अगर कैंसर है और उसका आपने फर्दर कीमोथेरेपी ट्रीटमेंट कराया है, तो उस वजह से भी हिचकी की प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। आपने बहुत ज़्यादा हवा इनटेक कर ली है, तो बहुत ज़्यादा हवा लेने से भी बाज़ औक़ात वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है और इस वजह से भी जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो शुरू हो सकती है। और अगर गैस्ट्राइटिस है, गैस की प्रॉब्लम है, तो उस वजह से भी हिचकी की प्रॉब्लम शुरू हो सकती है। इसके अलावा छोटे बच्चों में अगर हिचकी की बात की जाए, जब वो बहुत ज़्यादा खाना खा लेते हैं और मैदे में जो दूध है वो फट जाता है, और दूध अगर फट जाए तो उससे फिर फर्दर गैस बनती है और गैस बनने से भी बच्चों में ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो शुरू हो जाती है। दोस्तों, अब हम उन डायग्नोसिस को देखेंगे, उन टेस्ट को देखेंगे कि अगर एक पेशेंट है या एक आदमी है जिसको लंबे अरसे से हिचकी की प्रॉब्लम रह रही है और उसकी काज़ हमें मालूम नहीं हो रही, तो हम उसके लिए कौन सा फर्दर टेस्ट कराएं, ताकि हमें पता चले कि ये हिचकी की प्रॉब्लम है, इस वजह से आ रही है। तो सबसे पहले जो टेस्ट करवाया जाता है वो है LFT, लिवर फंक्शन टेस्ट। इसमें लिवर के फंक्शन को चेक किया जाता है कि कौन कौन से टेस्ट में एबनॉर्मेलिटी
पाई जा रही है। इसके अलावा अपर एब्डोमेन का अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है, यानी पेट के ऊपरले हिस्से का जो है वो अल्ट्रासाउंड कराया जाता है कि उसमें डायाफ्राम पाया जाता है, और उससे हम फर्दर जो है इन्वेस्टिगेट करते हैं कि क्या कि कौन सी प्रॉब्लम की वजह से हिचकी आ रही है। एंडोस्कोपी एक टेस्ट होता है, वो ट्यूब लाइटेड टेस्ट होता है, कैमरा होता है, और फर्दर वो जाके अंदर इंटेस्टाइन, सेप्लन और डायाफ्राम की पोजीशन को चेक करता है कि क्या क्या प्रॉब्लम है। तो गले के अंदर से एक ये ट्यूब डाली जाती है, वो कैमरा होता है उसमें, और ये ट्यूब लाइट इसमें मौजूद होती है, वो लाइट की रोशनी में ये टेस्ट किया जाता है। तो इसको एंडोस्कोपी कहते हैं। एंडोस्कोपी से भी हम चेक कर सकते हैं कि ये हिचकी की प्रॉब्लम क्यों आ रही है। और इसके साथ हम चेस्ट एक्सरे कराते हैं विद डायाफ्राम के। चेस्ट एक्सरे में हमें पता चल जाता है कि क्या क्या इसमें जो है वो ड्रॉबैक्स हैं जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। फर्दर अगर बहुत ही लंबी अरसे से हिचकी आ रही हो, कोई डायग्नोसिस प्रॉपर तौर पे ना हो रही हो, तो हम फर्दर एमआरआई की तरफ जा सकते हैं, सीटी स्कैन की तरफ जा सकते हैं। ये तमाम टेस्ट कराने से हमें पता चल जाएगा कि ये जो हिचकी इतने अरसे से आ रही है, इसके पीछे कौन सी काज है। अभी मैं आपको कुछ घरेलू टिप्स बताऊंगा कि अगर आप घर पर मौजूद हैं और आपको हिचकी आ रही है, तो अगर आप इन टिप्स पर फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो जल्द ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है कि एक लंबी सांस लेकर 1 मिनट तक इस सांस को रोक कर रखना है और फिर इसको खारिज करना है। तो इस प्रोसेस में भी आपको बड़ा फ़ायदा होता है और इसकी मोस्टली केसेस में रुक जाती है। इसके अलावा आप ठंडा पानी का एक गिलास लें और उसको थोड़ा थोड़ा करके, यानी सिप बाई सिप आप उसको पिएँ। ऐसा करने से भी जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाती है। और अगर आपको हिचकी आ रही है तो हिचकी के दौरान आप नथनों को पकड़कर बंद करने के बाद 1 गिलास ठंडा पानी सांस रोक कर पिएँ। ऐसा करने से भी अक्सर हिचकी जो है वो रुक जाती है। इसके अलावा आप एक बड़ा कागज़ का लिफाफा लें और लिफाफा लेकर उसमें नाक और मुंह डालकर सांस लिफाफे के अंदर ही लेना है और फिर लिफाफे के अंदर ही सांस खारिज करना है। मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में ऐसा करने से आपकी ये जो हिचकी है वो रुक जाएगी। इसके अलावा आप 1 गिलास पानी लें और इस पानी को गिलास के जो मुखालिफ साइड है, अपोजिट साइड है, और उससे पूरे गिलास पानी को थोड़ा थोड़ा करके पिएँ। इस प्रोसेस के ज़रिए भी ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। थोड़ा सा सिरका आप इस्तेमाल करें, तो ऐसा करने से भी ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। ज़बान को बाहर निकाल कर कुछ देर के लिए पकड़ कर रखें, उसको पुल करें, तो ऐसा करने से भी हिचकी की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। अब दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ होम्योपैथिक की वो बेस्ट मेडिसिन, इसका बेस्ट ट्रीटमेंट, जिसके इस्तेमाल करने से इंशाल्लाह ताला आपको बड़े अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। दोस्तों, मैं अभी आपके साथ कुछ सिम्पटम्स, कुछ अलामात शेयर करूँगा। अगर आप इन अलामात के मुताबिक इन मेडिसिन को यूज़ करेंगे तो आपको इसके बड़े अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। दोस्तों, अगर चंद वाले खाने से पेट भर जाए और हिचकी जो है वो खट्टे डकारों के साथ आ रही हो, और स्पेशली लेडीज़ में अगर अमल के दौरान ये जो हिचकी है वो आ रही है, तो फिर आप जो मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो है साइक्लामेन। और साइक्लामेन को आप 30 पोटेंसी में इस्तेमाल करेंगे और इस मेडिसिन के 5-5 कतरे थोड़े से पानी के साथ दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे, तो इंशाल्लाह ताला अगर ये अलामात मौजूद हैं तो आपकी ये जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, इसके बाद अगर आपको मुसलसल हिचकी आ रही है, इसके साथ कमर दर्द है और खाने के बाद सब्ज़ जो रतूबत है उसकी कै हो जाती है खाना खाने से, और जो खाना खाने के बाद जो है या बच्चे को जो है दूध पिलाने के बाद अगर आपको हिचकी शुरू हो जाए, तो फिर उस वक्त जो आप मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो है टिक्रोम मेराविरम। और टिक्रोम मेराविरम को आप
200 पोटेंसी में इस्तेमाल करेंगे और इस मेडिसिन के 5 कतरे थोड़े से पानी के साथ सुबह इस्तेमाल करेंगे और 5 कतरे थोड़े से पानी के साथ आप शाम को इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह ताला अगर ये सिम्टम्स मौजूद हैं तो बहुत जल्द जो है हिचकी की प्रॉब्लम से आपको निजात मिल जाएगी। इसके बाद जनाब, आपको अगर खाने के बाद कै की ख्वाहिश हो और खाने के बाद आपका मैदा और जो पेट है उसमें भारीपन हो, कभी डकार आना शुरू हो जाए, कभी हिचकी आना शुरू हो जाए, तो उस वक्त जो आप मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो एगेरिकस मिस्कैरिस इस्तेमाल करेंगे और इसको आपने 30 पोटेंसी में लेना है और इसके भी 5-5 कतरे थोड़े से पानी के साथ आपने दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे। अगर ये सिम्टम्स मौजूद हैं तो इंशाल्लाह ताला आपको इसके बड़े अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों, इसके साथ अगर कोई मेंटल स्ट्रेस है, आपको कोई डिप्रेशन है या तंबाकू पीने से आपको हिचकी शुरू हो गई है, तो आप जो मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो है अग्नेशिया मारा। अग्नेशिया मारा को भी आप 30 पोटेंसी में इस्तेमाल करेंगे और इस मेडिसिन के भी आप 5-5 कतरे दिन में 3 दफ़ा थोड़े से पानी के साथ मिलाकर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह दोस्तों आपको बहुत इसका अच्छा फ़ायदा मिलेगा। इसके बाद दोस्तों, जो अगली मेडिसिन है और उसकी जो अलामात है, अगर आपको दिन रात हिचकी आ रही हो, हिचकी रुकने का नाम ना ले रही हो और साथ आपको ठंडे पानी की प्यास हो, तो आप जो मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो है मैग्नीशिया फास्ट। और मैग्नीशिया फास्ट को आपने 200 पोटेंसी में लेना है और इसके भी आपने 5 कतरे सुबह और 5 कतरे शाम को इस्तेमाल करने हैं। दोस्तों, इसके इस्तेमाल करने से जो हिचकी की प्रॉब्लम है वो ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, अगली मेडिसिन की अगर अलामात को देखा जाए, हिचकी की जो बेहतरीन मेडिसिन मैं उसको काउंट करता हूँ, और अगर आपको मुख्तलिफ़ किस्म खाना खाने की ख्वाहिश हो, आपको तलब हो कि मैं ये खाना खाऊँ, मैं ये खाना खाऊँ, आपकी ख्वाहिश होती है, और जब वो आप खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद आपको तकलीफ़ शुरू हो जाए, पेट में अफारा बन जाए, तो उस वक्त जो आप मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे वो है कैलकेरिया फ्लोर। और कैलकेरिया फ्लोर को आपने बायोकेमिक फॉर्म में इस्तेमाल करना है, 6x फॉर्म में इस्तेमाल करना है और इसकी 4 टेबलेट आपने सुबह को लेनी है, 4 टेबलेट दिन को और 4 टेबलेट शाम को इस्तेमाल करनी है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल करने से आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेंगे। और आखिरी मेडिसिन, जो आपको बहुत पुरानी हिचकी हो, हिचकी ना रुक रही हो, और तो उस वक्त जो हम मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं वो है जिनसिंग। और जिनसिंग को हम मदर टिंचर फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं और इस मेडिसिन के आपने 10 कतरे सुबह इस्तेमाल करने हैं थोड़े से पानी के साथ, और 10 कतरे दोपहर को और 10 कतरे शाम को। ये मेडिसिन आप दोस्तों हिचकी में इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आप मायूस नहीं होंगे, आपको इसके बड़े अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो हिचकी पर पसंद आई हो तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि किसी का भला हो सके। अगर आपके माइंड में हिचकी के मुतालिक किसी किस्म का भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप मुझसे उसका सलूशन पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि पहली फुर्सत में आपके क्वेश्चन का रिप्लाई कर सकूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियोज़। अल्लाह हाफ़िज़।